guys, welcome back to the channel टन्नू वर्सेस हार्दिक गाइस। तो आज हार्दिक अपने घर पे और मैं अपने घर पे हूँ। और गाइस ये देखो बारिश शुरू हो गई है, इतनी जबरदस्त बारिश हो चुकी है शुरू हमारी घर हम इसका मतलब मेरे नानी हाउस। इतनी जबरदस्त हमने जाने वाले थे घर और बारिश स्टार्ट ही हो गई। पहले हल्की हल्की थी, फिर भीगा नहीं था मैं, इसलिए हम अंदर आए। फिर और जब अंदर तो तेजी बारिश शुरू होगी गाइस। होता है मेरे ऊपर छिटा गई गाइस, अब धुआं चल रहेगा फिर मेरे ऊपर आ जाता है ना। आपको पास जाके दिखाऊं, ये देखो गाइस मेरे ऊपर कुछ आ रहा है, छिट्टे वगैरह की दूर भी, उससे मुझे आपको दूर से दिखाना पड़ेगा गाइस, सॉरी। वो गाइस इधर देखो आप क्या है, इधर तो पूरी है गाइस। इधर तो एकदम मौसम खराब हुआ पड़ा गाइस, लगता है मुझे इधर ही रहना पड़ेगा एक दिन के लिए। लगता है बारिश रुकने का नाम ही नहीं लेगी, लग रहा है मुझको तो गाइस। और गाइस आपको पता है 22 अगस्त को रक्षाबंधन है और हार्दिक घर पे आने वाला है। और गाइस वैसे आपको एक बात बताना तो भूल ही गई कि गाइस आपको पता है अब आपको डेली वीडियोस मिलने वाली है गाइस। आपको पता है आपके लिए सरप्राइज था, पर मैंने हार्दिक को नहीं बोला गाइस। अब तुमने हार्दिक को नहीं बताया, हार्दिक नहीं बोल सकता अब ये है ना, तो मैंने बोल दिया गाइस। और गाइस 22 अगस्त को रक्षाबंधन और मैं बहुत सारी मस्ती करेंगे और हार्दिक जब आएगा उसका भी व्लॉग बनाएंगे। और गाइस मैं बताऊंगी आपको कि सुबह मैं सुबह ही चल पड़ूंगी गाइस स्कूटर पे। और मैं स्कूटर पे अपना फ़ोन नहीं ले जा सकती क्योंकि ये फिर फ़ोन टूट जाएगा ना। और हार्दिक आने वाला है, शायद से सुबह निकल रहा है और फिर अक्षु दीदी से बंधवा लेगा राखी, फिर आज का दोपहर तक ही पहुँच जाएगा गाइस। मैं तैयार होकर आ जाऊँगी, जब हार्दिक आ जाएगा ना मैं तैयार हो जाऊँगी। मैं ना गाइस ये काम करूँगी, मैं ना वहाँ तैयार हो जाऊँगी आराम से, अपना वही कपड़े अपने ले जाऊँगी जो भी कपड़े होंगे ना गाइस, फिर मजे आएंगे गाइस। गाइस देखो इतनी तेज बारिश हो गई है, मैं इतनी देर से यहीं पे हूँ और बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही गाइस, है ना गाइस। बाय गाइस, और जाने से पहले लाइक और सब्सक्राइब कर देना, नहीं तो आप भूल जाते हो ना गाइस।